चांदनी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। जिंदगी नहीं हमें दोस्ती से प्यारी, जिंदगी नहीं हमें दोस्ती से प्यारी, दोस्तों के लिए हाजिर है जान हमारी, दोस्तों के लिए हाजिर है जान हमारी। आंखों में हमारी आंसू है तो क्या, आंखों में हमारी आंसू है तो क्या, खुदा से भी प्यारी है मुस्कान तुम्हारी, खुदा से भी प्यारी है मुस्कान तुम्हारी। अगर शायरी की एक भी लाइन आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।